نضيء بنور الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ قرآن کریم کی آیات کے اجزاء کو جہاں ذکر کر رہے ہیں وہیں پر اخیر میں آپ نے سورہ نازعات کی آیت نمبر 14 کے اس جز کو ذکر کیا استاہرہ. اس کی تفصیل کرتے ہوئے فرمایا کہ ساہرہ سے مراد کیا ہے، تو کہتے ہیں کہ اس سے مراد استاہرتی وجہ الارضی، اس سے مراد زمین کا اوپری حصہ. کان فیہا الحیوان، جس میں جاندار رہتے ہیں، نومہم وسحرہم، اور اس میں وہ سوتے بھی ہیں اور وہ جاگتے بھی ہیں. الساہرہ کے مطلب کے سلسلے میں ابن ابی حاتم نے تین باتیں ذکر کی ہیں. امام ابن ابی حاتم بڑے پائے کے محدث گزرے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ الساہرہ کا ایک معنی تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ منقول ہے جو امام بخاری نے یہاں پر ذکر کیا ہے، یعنی زمین کا اوپری حصہ. دوسرا معنی وہ فرماتے ہیں الساہرہ معناہ الارض البیضاء، ساہرہ کا معنی ہے ارض بیضاء، ایسی زمین جو بالکل سفید ہو. تو سفید زمین کو ساہرہ سے تعبیر کیا جاتا ہے. تیسرا معنی انہوں نے بیان کیا ہے کہ قرآن کریم میں سورہ نازعات میں الساہرہ کو جو ذکر کیا ہے تو وہاں پر نہ تو وجہ ارض مراد ہے اور نہ ارض بیضاء مراد ہے، بلکہ وہاں پر ارض محشر مراد ہے، یعنی وہ زمین مراد ہے جس زمین پر حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کے اخیر تک کے جو انسان آنے والے ہیں ان تمام کے تمام انسانوں کو کیا جائے گا، جمع کیا جائے گا، اسے ارض محشر کہا جاتا ہے. ارض محشر کے سلسلے میں دو طرح کی آراء آتی ہے کہ ارض محشر کہاں اور کیا ہے. تو ارض محشر کے سلسلے میں ایک رائے حضرات محدثین کی روایات کی روشنی میں یہ ہے کہ ارض محشر ارض عرفہ، یہ عرفہ کی سرزمین ہے، میدان عرفہ، جہاں پر جس کے سلسلے میں آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے عرفہ کا دن میدان عرفہ میں گزارا، چاہے مارن او ساکنن، چاہے اس میں سے صرف گزر کر ہی کیوں نہ گزارے یا وہاں پر وہ ٹھہرے، جس کا مستحب وقت بیان کیا گیا ہے اس مستحب وقت کے مطابق، تو فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ 8 تاریخ کو شام کو آدمی عرفہ میں پہنچتا ہے. صحیح تو یہ ہے کہ 9 کی صبح آدمی کو عرفہ پہنچنا ہے، اور عرفہ پہنچ کر اسے ظہر اور عصر کی نماز جمع کر کر پڑھنی ہے، یعنی ظہر کے وقت میں ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد فوراً عصر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنا ہے. 9 تاریخ کو، 9 ذی الحجہ کو، اسی کو عرفہ کہا جاتا ہے. تو فرماتے ہیں کہ اسی میدان عرفہ میں اللہ جمع کرے گا. اور دوسری بعض روایتوں میں جس کی وجہ سے محدثین میں سے بعض کا رجحان یہ بھی ہے کہ ارض المحشر، ارض محشر سے مراد ارض الشام، ملک شام کی سرزمین ہے، ملک شام یعنی فلسطین کی سرزمین ہے، ملک شام یعنی فلسطین کی سرزمین ہے. تو اس طریقے سے اس کے سلسلے میں یہ 2 باتیں بیان کی جاتی ہے. بہرحال فإذا هم بالساہرہ کے سلسلے میں امام ابن ابی حاتم کا کہنا یہ ہے کہ بعض حضرات کا کہنا یہ ہے کہ اس سے مراد ارض محشر ہے،
یہ مختصر مختصر کے جملے جو زمین اور آسمان کی تخلیق، اس کی حقیقت اور اس کے ابتدا اور آغاز کی طرف اشارہ کر رہے تھے، بڑی جامعیت کے ساتھ اور بہترین انتخاب کے ساتھ امام بخاری نے ذکر کیے، اس سے امام بخاری کے علم تفسیر میں ماہر ہونے کا بھی اشارہ ملتا ہے کہ امام بخاری یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف حدیث کے تھے، بلکہ امام بخاری تفسیر سے بھی مناسبت رکھتے تھے، وہ جگہ جگہ پر لغت کو بیان کر رہے ہیں، اس سے معلوم ہوا لغت میں بھی آپ کو مہارت حاصل تھی، اور علوم اسلامیہ کی کچھ حیثیت اور صورت ایسی ہے کہ یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ بالکل ایسے ہی ملے ہوئے ہیں جس طریقے سے زنجیر ملی ہوئی ہوتی ہے ایک دوسرے کے ساتھ میں. تو آدمی علوم عربیہ کے بغیر علوم اسلامیہ کو نہیں سمجھتا ہے، اور علوم اسلامیہ کو آدمی کو سمجھنے کے لیے سارے علوم میں کسی نہ کسی درجہ مہارت رکھنا کیا ہوتا ہے، ضروری ہوتا ہے. اسی لیے ہمارے یہاں پر ایسا نہیں ہوتا ہے کہ کوئی آدمی عجیب ہے تو عجیب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ فقیہ نہ ہو. اسی لیے مسلمانوں کے زوال کے اسباب میں سے سبب یہ بیان کیا جاتا ہے کہ مسلمانوں میں علماء کا جو طبقہ ہے، ان میں تخصصات کا جو سلسلہ ہے، یہ بھی زوال کا ذمہ دار ہے. ایک مرتبہ میں نے پڑھا تو مجھے بڑا عجیب سا لگا، میں نے کہا کیا مطلب اس کا؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں جتنے بھی جامعات جن کو معیاری جامعہ کہا جاتا ہے، ون نہیں، جو ڈپلوما، بیچلر اور ماجسٹر کے انداز میں چلتے ہیں، ان تمام کے تمام کا انداز اور طریقہ کیا ہے؟ ان کا طریقہ یہ ہے کہ علوم اسلامیہ کے مبادیات کو اسی طرح سے نہیں پڑھایا جاتا. آپ نے بارہویں پاس کیا اور بارہویں پاس کرنے کے بعد آپ کو شوق ہوا کہ آپ حدیث پڑھیں، تو آپ سیدھا سیدھا وہاں پر کلیت الحدیث میں داخلہ لیتے ہیں. اب وہ کلیت الحدیث میں آپ کو صرف حدیث سے متعلق چیز پڑھائیں گے، آپ کو فقہ کے بارے میں کچھ نہیں بتائیں گے، وہاں پر آپ کو تفسیر کے بارے میں کچھ نہیں بتایا جائے گا، وہاں پر اصول فقہ کے بارے میں کچھ نہیں بتایا جائے گا. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آدمی ٹھیک ہے حدیث میں اس نے مہارت حاصل کی، مگر فقہ کا ایک مسئلہ مجھے وہ پتا نہیں سکتا ہے. اگر کوئی کلیت الفقہ پڑھتا ہے تو اس کے حدیث کے بارے میں کچھ معلوم نہیں، اگر کوئی کلیت التفسیر پڑھتا ہے تو اس کو حدیث اور فقہ کے بارے میں کچھ معلوم نہیں. تو اس کی وجہ سے فرماتے ہیں کہ علماء امت کی جیسی رہنمائی اور رہبری کرنی چاہے ویسی کر سکے نہیں، اور جب نہیں ہو سکی تو یہ امت زوال کا شکار ہوگی. اس لیے ہمارے بر صغیر میں درس نظامی کے جو نظام ہے، یہ سب سے بہترین اور سب سے مقبول اور سب سے مناسب ہے، کیونکہ یہاں پر تمام کے تمام علوم کی تدریس عمل میں آتی ہے، جس کا تعلق کتاب و سنت کو سمجھنے کے لیے اہم ضروری ہے. فقہ بھی پڑھایا جاتا ہے، اصول فقہ بھی پڑھائی جاتی ہے، منطق بھی پڑھائی جاتی ہے، فلسفہ بھی پڑھایا جاتا ہے. کیوں؟ یہ سب چیزیں ضروری ہے، اس کے بغیر آپ اللہ کی بات کو نہیں سمجھ سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے کلام کو سمجھنا اور رسول اللہ کے کلام کو سمجھنا یہ کوئی کھانے کا تیل نہیں ہے، تو نانی کا لڈو نہیں ہے کہ لیا اور کھا لیا اور کیا بولے مفسر بن گیا اداکار لے کے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اس کے لیے آدمی کو عربیت میں ماہر بننا پڑتا ہے، اس کے لیے آدمی کو جتنے بھی علوم، اصول فقہ ہے، اصول تفسیر ہے، اصول حدیث ہے، فقہ ہے، تفسیر ہے، ان تمام میں، اس لیے ہمارے یہاں پر یہ ساری کتابیں پڑھائی جاتی ہیں. بہرحال تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ان آیات کو ذکر کرنے کے بعد اب اس باب میں کل چار حدیثیں ذکر کریں گے. وبه قال حدثنا علی قال حدثنا ابن عدية عن علی بن المبارک قال حدثنا یحیی بن ابی کثیر عن محمد بن ابراہیم بن الحارث عن ابی سلمة بن عبد الرحمن وكانت بينه وبين اناس خصومة في الارض فدخل على عائشة رضی اللہ عنها فذكر لها ذلك فقالت يا أبا سلمة اجتنبي الأرض فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ظلم قيد ستر من الأرض تنبطه من سبع أرضين. قبل اس کے کہ اس روایت کو ہم سنیں
एक 8-10 मिनट का वीडियो है जो इस वक्त की तहकीक के मुताबिक आसमान और जमीन के सिलसिले में जदीद तहकीक क्या है उसके ऊपर रोशनी डालता है। मैं रात में इत्तेफाक से मेरी नजर से गुजरा, मैंने कहा कि ये तलबा के सामने आ जाए कि एक जमाने तक हम ये समझते थे फलसफा और साइंस और इल्म फलकियात के माहिरीन कि ये हमारी जमीन और कुछ नहीं, फिर उसके बाद जमीन के साथ कुछ सितारे हैं, सूरज है, चांद है, फिर उसके बाद जब आगे तहकीक पड़ी तो कहा कि भाई ये तो आज सूरज और चांद ये 5-7 सितारे नहीं है, ये तो अरबों और खरबों सितारे दुनिया के अंदर में पाए जाते हैं। जब उस पर मजीद तहकीक की तभी वो इस नतीजे पर पहुंचे कि भाई ये सितारों ही की दुनिया नहीं है, यहाँ पर जो गैलेक्सी और कहकशा पाए जाते हैं। जब उससे आगे बढ़े तो कहा कि ये कहकशा पर दुनिया खत्म नहीं होती है, अरबों की तादाद में बड़ी बड़ी कहकशाएं पाई जाती है और उन कहकशाओं को ये कहकशाएं पाई जाती है क्लस्टर के अंदर में, फिर क्लस्टर भी बहुत बड़े बड़े होते हैं, फिर वो क्लस्टर यहीं पर दुनिया खत्म नहीं होती है बल्कि उसके आगे सुपर क्लस्टर होते हैं और फिर वो भी लाखों और हजारों की तादाद में होते हैं और अब तक की तहकीक के मुताबिक ये दुनिया सुपर क्लस्टर तक पहुंचे हैं, कहां तक पहुंचे हैं, सुपर क्लस्टर तक पहुंचे हैं। तो उसके सिलसिले में एक रात में वीडियो अच्छी मेरी नजर से गुजरी जिसमें वो सारी तफसीलात बयान करते हैं, आपके सामने उसे पेश किया जाता है। दोस्तों हम सोचते हैं कि चांद हमारे इतने करीब है जैसे अभी उछलकर चांद को हाथ लगा देंगे, मगर असल में चांद पृथ्वी से लगभग 3,84,000 किलोमीटर दूर है। चांद कितना दूर है हमारी जमीन से? 3,84,000 किलोमीटर के फासले पर, ज्यादा नहीं, सिर्फ इतना। इसी तरह मंगल ग्रह मार्स पृथ्वी से तकरीबन 5 करोड़ किलोमीटर दूर है। इस मार्स ये बहुत बड़ा सियारा है जिसकी खोज लगाई है, तो वो कितना दूर है? 5 करोड़ किलोमीटर। कितना? 5 करोड़ किलोमीटर के फासले पर है, अंदाजा है, यानी इससे ज्यादा हो सकता है, कम का इम्कान नहीं है। दूरी का अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि एक स्पेसक्राफ्ट जिसकी स्पीड 40,000 किलोमीटर पर आवर हो उसे मार्स पर पहुंचने में भी 7 महीने लग जाएंगे। अगर कोई ऐसा सैटेलाइट बनाया जाए, ऐसी सवारी बनाया जाए, ऐसा एक तो होता है हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर के बाद हवाई जहाज और हवाई जहाज के पास उससे ज्यादा तेज दौड़ने वाला रॉकेट होता है और रॉकेट से ज्यादा तेज होती है सैटेलाइट। तो फरमाते हैं कि अगर इस तरह की किसी चीज पर सवार होकर आदमी सफर करे और वो एक सेकंड में 40,000 किलोमीटर का फासला तय कर सके, करता नहीं है, अब तक के ऐसा कुछ बना नहीं है, अगर कर सके तो मार्स तक पहुंचने के लिए एक सेकंड में 40,000 किलोमीटर का फासला तय करने वाली सवारी को 7 महीने लगे, जो एक सेकंड में 40,000 किलोमीटर का फासला तय कर सकती है। जी हमारा सूरज पृथ्वी से तकरीबन 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। सूरज, जो सूरज हमारी पृथ्वी से, हमारी जमीन से कितना दूर है? 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। उसमें हम अगर पहुंचना चाहे तो कैसे पहुंच सकते हैं, तो उसको बयान करेंगे। और दूसरा कि ये जो सूरज है, ये सूरज कितना दूर होने के बाद कितनी गर्मी महसूस होती है, तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि कयामत के दिन यकीन निश्चित दिन इंसानों के सौरों के ऊपर एक बारिश के बराबर होगा। तो इंसान अंदाजा लगा सकता है कि अभी इस वक्त दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, यानी ये गाड़ियां और इन चीजों में इजाफा होने की वजह से गर्मी में इजाफा हो रहा है, तो यूरोप के वो मुल्क जहां बर्फ गिरती थी वहां पर इस वक्त अभी 50 डिग्री गर्मी है, जिसकी वजह से इस साल हजारों लोगों की गर्मी की वजह से मौत का अंदेशा है। तो ये सूरज इतना दूर 15 करोड़ किलोमीटर दूर होने के बाद अगर ये हाल हो सकता है, तो ये अगर इंसानों के सरों पर होगा तो इंसान का क्या हाल होगा। और हदीस में हुजूर ने फरमाया कि जिसके जितने आमान इखलास के साथ अच्छे होंगे वो इतने ऊपर होने के बावजूद भी हज जो अमान में रहेगा, सब अल्लाह यौम ला ज़िल्ल इल्ला ज़िल्लु अर्शी, ऐसी रिवायतों को हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैहि अपनी किताब औजदुल मसालिक के अंदर में जमा किया है। ये तकरीबन मुख्तलिफ रिवायात को मिलाकर
70 ऐसे लोग या 80 ऐसे लोग होते हैं जिनको कयामत के दिन ऐसी सूरज की गर्मी के बावजूद अल्लाह अपने अर्श के साए में रखेगा और वो बिल्कुल एसी के अंदर में बैठे हुए होंगे, बल्कि एसी से भी ज्यादा। ऐसा क्यों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह के अर्श को जब नीचे से देखा वो इतना खूबसूरत है कि मेरे पास कलिमात नहीं कि मैं उसकी खूबसूरती को बयान कर सकूं। तो उस अर्श के नीचे होगा, उसी में से एक इबादतिल्लाह, वो नौजवान जो इबादत के साथ अपनी जिंदगी को गुजारे। तो ये मौका हमारे पास है कि हम अपनी जवानी को इबादत के साथ गुजारकर उस दिन के हौलनाक आजाब से अपने आप क्या कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। दोस्तों, अभी तो हम अपने सोलर सिस्टम से भी बाहर नहीं निकले हैं, अभी तो मिल्की वे गैलेक्सी से बाहर जाना है, फिर लोकल गैलेक्टिक ग्रुप में, फिर सुपर क्लस्टर में, फिर लेना क्या सुपर क्लस्टर में, और फिर ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स में जाना है। यकीन मानिए आपका दिमाग खराब हो जाएगा इतना सब कुछ जानकर, और फिर आप बेतहाशा कह उठेंगे अल्लाह अकबर। दोस्तों, आगे का सफर शुरू करने से पहले मैं आपको लाइट ईयर्स के बारे में बता देता हूँ, वरना आगे की वीडियो आप। लाइट ईयर्स क्या मतलब? कि एक तो जमीन पर इंसान सफर करता है और दूसरा इंसान खला में सफर करता है, तो दोनों में बड़ा फर्क होता है। जमीन पर जो सफर करता है तो इंसान को बड़े एहतियात के साथ सफर करना पड़ता है, रास्ते कैसे हैं, कोई आ जाए, कोई चला जाए, कोई क्या हो जाए, हवा का दबाव, ऑक्सीजन का दबाव, बहुत सारी चीजें होती है, तो इंसान बहुत ज्यादा तेज नहीं चल सकता है। लेकिन जब इंसान खला में जाता है तो जहां तक की फिजा होती है वहां तक के इंसान को फिजा को चीरते हुए जाना पड़ता है। इसलिए आप देखेंगे हवाई जहाज जो होता है वो कैसे बनता है, हवाई जहाज को वो लोग बिल्कुल मछली के शेप में बनाते हैं। देखा आपने, मछली के शेप में होता है कोई हवाई जहाज, आपको आगे से चौकर नहीं नजर आएगा। क्यों? इसलिए कि उसको फिजा को चीर तक जाना होता है। कुरान करीम में जैसे बयान किया कुल फीसा लकी एक बहुल, जैसे मछली ये समंदर के अंदर तैरती है तो अल्लाह ने उसको भी ऐसा ही बनाया है। तो फिजा में तैरने के लिए भी ताकत का वैसा होना जरूरी है, वरना वो फिजा के दबाव इतना जोर से उस पर पड़ेगा कि वो टूट टूट कर फना हो जाएगा, मगर वो आगे बढ़ सकता नहीं है। तो बिल्कुल इंसान फिजा में ऐसे ही उड़ता है जैसे मछली समंदर के अंदर और नदी और पानी के अंदर में क्या करती है, तैरती है, उसी के सेप में सारी चीज क्या की जाती है, बनाई जाती है। तो अब क्योंकि फिजा में जैसे इंसान ऊपर जाता है और फिजा और ऑक्सीजन खत्म हो जाता है तो फिर इंसान बड़ी तेजी के साथ जा सकते। क्यों? इसलिए कि फिर उसको ऑक्सीजन है और फिजा है, इन चीजों को चीरना नहीं पड़ता है कि वहां है ही नहीं वो, तो वो तेजी के साथ निकल जाता है। तो इसलिए अब उसके लिए कि उसमें इंसान तेजी के साथ कैसे सफर करे, एक इस्तेलाह वजह की है साइंसदानों ने जिसको नूरी साल कहते हैं। क्या कहते हैं? लाइट ईयर कहते हैं। अब वो लाइट ईयर की हकीकत क्या है और उस लाइट ईयर को समझने के बाद हम इस पूरे कायनात के अल्लाह के निजाम को कैसे समझ सकते हैं, तो उस लाइट ईयर को यहाँ पर समझा रहे हैं। आपको समझ नहीं आएगी, स्पेस या यूनिवर्स की चीजों को हम किलोमीटर में नहीं नाप सकते, इसके बजाय साइंटिस्ट लाइट ईयर मापन का यूज करते हैं। लाइट ईयर वो मापन होता है जिसमें लाइट यानी रोशनी एक साल में जितनी दूरी तय करती है उसे एक लाइट ईयर कहते हैं। लाइट ईयर की स्पीड का अंदाजा आप इस बात से लगा, एक साल में जितनी रोशनी, इसलिए कि इस वक्त तक की अभी तक की तहकीक के मुताबिक सबसे तेज अगर कोई चीज दुनिया के अंदर में है तो वो रोशनी है। रोशनी से ज्यादा तेज कोई चीज आज तक के इंसान के इल्म के अंदर में आई नहीं। तो अब रोशनी एक सेकंड में कितना सफर करती और उस एक सेकंड को पूरे एक साल की सेकंडों में हिसाब लगाया जाए तो कितना होता है, उस पूरे को क्या कहा जाता है, नूरी साल का, उसे क्या कहा जाता है, नूरी साल। अब उसको समझा रहे हैं। स्पीड का अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि लाइट यानी रोशनी एक सेकंड में 3,00,000 किलोमीटर की दूरी तय कर लेती है। रोशनी जो है एक सेकंड में कितना सफर करती है, 3,00,000 किलोमीटर, एक मिनट में नहीं, एक सेकंड में, 30 सानिया, यानी एक सेकंड में 3,00,000 किलोमीटर का फासला तय करती है। इससे भी सिंपल लफ्जों में समझाऊं तो लाइट यानी रोशनी एक सेकंड में पृथ्वी के 7 चक्कर लगा लेती है। यानी रोशनी जैसे एक
एक सेकंड में 3 लाख किलोमीटर चलती है। तो अगर जमीन को रोशनी को इस तरह से जमीन के इर्द गिर्द से घुमाया जाए तो क्या हो सकता है, कितने चक्कर लगा सकती है? 7 चक्कर लगा, कितनी मिनट में? सेकंड में, 1 सेकंड में जमीन के 7 चक्कर लगा सकती है। अब अभी बताएंगे कि चांद से रोशनी कितनी सेकंड के अंदर में हम तक पहुंचती है। आइए अब आगे का सफर शुरू करते हैं। दोस्तों, सूरज के अलावा जो तारा हमारी पृथ्वी के सबसे करीब है वो है प्रोक्सिमा सेंचुरी। क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं ये तारा हमसे कितनी दूर है? 4.2 लाइट ईयर। क्या मतलब कि 1 सेकंड में 3 लाख किलोमीटर के हिसाब से आप 1 मिनट में कितने सेकंड होते हैं? 60 सेकंड होते हैं। फिर उन 60 सेकंड को 1 घंटे में आप तकसीम करें, फिर उन सबको 24 घंटे पर तकसीम करें, फिर उन सबको पूरे साल पर तकसीम करें। जब ये पूरा हो जाए उसके बाद जो फिगर निकलेगा उस फिगर के एतबार से ये जमीन से मार्स जो है वो कितनी दूरी पर है, 4.2 मिलियन टू ईयर्स, यानी क्या मतलब कि 4.25 साल की मसाफत, नूरी साल की मसाफत की दूरी पर यह सितारा है। जी, अगर हम स्पीड ऑफ लाइट से भी इस तारे की तरफ निकले यानी 1 सेकंड में 3 लाख किलोमीटर दूरी तय करें तो भी हमें इस तक पहुंचने में 4 साल लग जाएंगे। यानी अगर कोई ऐसी सवारी बनाए कि जो रोशनी की सवारी तेजी की तरह दौड़े और 1 सेकंड में 3 लाख किलोमीटर की मसाफत तय करे, उसमें इंसान बैठ जाए और फिर उस सितारे तक पहुंचने की कोशिश करे तो कितने साल लगेंगे? ज्यादा नहीं, सिर्फ 4 साल लगेंगे। मगर दोस्तों, ये पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि दुनिया में अभी तक स्पीड ऑफ लाइट जितनी तेज टेक्नोलॉजी बनी ही नहीं। इतनी तेज टेक्नोलॉजी बनी ही नहीं। इंसान ये साइंस और ये थोड़ा सा कुछ समझ में आ जाता है तो समझते हैं मनसू डंगरे लोग, तो वो क्या समझते हैं कि हम कुदरत का मुकाबला करते हैं, अभाव कुदरत का मुकाबला करेंगे। अभी तो पहुंचा भी नहीं है कि इस अल्लाह ने जो कायनात को बनाया है तो उसके एतबार से सिर्फ रोशनी की रफ्तार के बराबर वो सवारी बना लेंगे तो ही उसके लिए गनीमत है, जैसे मुमकिन उसके लिए है नहीं। और जो टेक्नोलॉजी बनी है उसकी सहायता से भी अगर हम प्रोक्सिमा सेंचुरी तारे की तरफ जाएं तो भी हमें 6,000 साल लग जाएंगे। 6,000 साल लगेंगे, यानी अब तक ये जो बनाया है उसको अगर लेकर इंसान निकले रॉकेट वगैरह तो कितने साल लगेंगे उसको? 6,000 साल तक, 60 साल तो मुश्किल से निकल जाए। इस दूरी को यूं समझिए कि आप एक कार में बैठे हैं जिसकी स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर है और आप प्रोक्सिमा सेंचुरी तारे की तरफ निकल पड़े तो पता है आपको कितना वक्त लगेगा वहां पहुंचने में? 84 अरब साल। कितने साल लगेंगे आपको? 84 अरब साल, यानी कयामत की कायम हो चुकी होगी, हिसाब किताब भी हो गया, जन्नत ही जन्नत में चले जाएंगे, जहन्नम ही जहन्नम में चले जाएंगे, वो सितारा वहां पहुंचेगा तो मिलेगा ही मुझे। जी तो बताओ, तुम अपने रब की कुदरत को पार कर सकते हो? दोस्तों, आपने ब्लैक होल्स के बारे में तो जरूर सुना होगा। यूनिवर्स में ब्लैक होल्स ऐसी जगहें होती हैं जो बड़े बड़े तारे, गैलेक्सीज, यहाँ तक कि रोशनी को भी अपने अंदर जज्ब कर जाते हैं। ये एक तहकीक है, ऐसा बताते हैं। अभी साइंस खुद इस तक के सही तौर पर नहीं पहुंच सके कि जो ब्लैक होल होते हैं उसमें सब चला जाता है। ये पकवा तो मिलकुम, वो ऐसे ही कुछ पकवास करते रहते हैं। तो ब्लैक होल की हकीकत तक अब तक पहुंच सका नहीं। हमारे बहुत सारे मुसलमान उठे बैठे के बताते हैं कि कुरान में फला जगह ब्लैक होल का तस्करा है, हदीस में फला जगह, कोई ब्लैक होल है नहीं। बहरहाल ये अपने तौर पर बताते हैं, असल में इनको अल्लाह की कुदरत को मानना नहीं। तो अब ये क्या करते हैं कि इनको मालूम है कि कायनात एक न एक दिन फना होने वाली है। इन्होंने कयामत का जो हमारा नजरिया है उस नजरिए के मद्दे मुकाबले ब्लैक होल ला के रख दिया। तो ये जिस दिन हमारा सितारा ब्लैक होल में गला उस दिन खत्म हो जाएंगे। कुरान ने कहा एक वर्ष का सब खत्म हो जाएगा, कोई ब्लैक होल की जरूरत नहीं। तो ये लोग क्या करते हैं कि जब भी इस्लाम के मुकाबले में किसी नजरिए को लोगों के सामने मकबूल बनाना चाहते हैं तो कोई नई इस्तिला लाकर घर देते हैं, जैसे कायनात बनी और खत्म होगी। अब ये मानना मजबूर हो गए इस पर तो बिग बैंग लाकर क्या कर दिया, खड़ा कर दिया। और हमारे भी कुछ मुसलमान खड़े हुए तो कुरान में
इसका न तरफ कंठो फतक न हो, अरे स्वपूती का नहीं है, स्वतक न हो मारे। तो हर जगह पर ये लोग ऐसे ही करते हैं कि कोई न कोई ऐसी चीज ला कर रख देते हैं। इसीलिए जरूरत इस बात की है कि जो मुआशरे में मुनकरात पाए जाए, उन मुनकरात के मुकाबले में उलमा की जिम्मेदारी है कि उसके मुतबादिल को जो दायरे शरीयत में हो और काबिल अमल हो उम्मत के सामने पेश करें। कल रात में मैं एक बयान सुन रहा था, तो कोई रायपुरी साहब है पड़ोसी मुल्क के, ताकि इस्लामिक बैंकिंग का बिल्कुल गलत और मौलाना तकी साहब वगैरह ये सूद ही को खामखा नीले बहाने बनाकर क्या बना रहे हैं, क्या ही करार दे रहे हैं, जबकि ये सरासर बेबुनियाद और गलत है। क्यों? इसलिए कि हमारे उलमा और फुकहा ने उम्मत के हालात को देखकर शरीयत के दायरे में रहकर काबिले अमल मुतबादिल उम्मत के सामने दिए। उनसे ये पूछा जावे, चलो ठीक है आप कह रहे हैं ना कि भाई ये हलाल नहीं है, ये हराम है, ये दुरुस्त नहीं है, तो तुम लाकर बताओ ना क्या बताते। तनकीद करना तो बड़ा आसान है, आपको ये भी इसलिए बताया जा रहा है कि इल्हाद और बेदीनी फैल रही। हमको बताए कि जवाब तो इसका, अल्लाह ने ऐसी कायनात बनाई है कि खुद को खुद तेरा बाबा बनाएगा, इसको खुद का कैसे बन सकती है। ये इतना बड़ा साइज होता है ब्लैक होल्स का। ब्लैक होल्स की खोज साइंस के इतिहास की बहुत बड़ी खोज मानी जाती है। अल्लाह की कुदरत देखिए, इन ब्लैक होल्स के बारे में अल्लाह ने 1400 साल पहले ही कुरान में इशारा कर दिया था। ये अपने तौर पर बता रहे हैं, इसीलिए कहते हैं कि जब नीम मुल्ला खतरे ईमान, जब इनको सही मालूम नहीं होती है तो ये बेचारे इधर उधर से ठोकम ठाक यूट्यूबर होते हैं, तो कहीं से भी पकड़ के जो समझ में आया वो सही समझ के बयान कर देते हैं। अब हमारा काम है तो इसमें क्या सही क्या गलत उसको पहचानना। कुरान की सूरह वाकियात की आयत नंबर 75-76 में अल्लाह ताला फरमाता है, सूरह वाकियात की आयत नंबर 75-76 से ब्लैक होल को भी साबित कर दे रहा हूँ कि और कसम है मुझे उन जगहों की जहाँ सितारे डूबते हैं। अब बताइए सितारे, ये गलत हालत है, ऐसा नहीं है, उसको और ब्लैक होल को कोई लेना देना नहीं है जिसके सिलसिले में बयान कर रहे हैं। क्यों? इसलिए कि हकीकत और मजाज इसके उसूल है, जिसको उलमाए बयान फसाहत और बलागत में और उलमाए उसूल ने वज़ा किए हैं। और उसका उसूल ये है कि जब तक के किसी चीज को हकीकत पर महमूल करना मुमकिन हो उसकी मजाज की तरफ नहीं जाया जा सकता है। मजाज की तरफ कब जाया जाएगा? जब मजाज के जो कवायद बैन किए गए उन कवायद से वो मेल खाता हो तो मजाज की तरफ जाएंगे, वरना मजाज की तरफ जाया जाता नहीं। अब ये उठा के ले गए जहाँ सितारे डूबते हैं, तो बोले उससे क्या है, बोले ब्लैक होल मेरा, जबकि ये दुरुस्त नहीं। ये सितारे कहाँ डूबते हैं? ब्लैक होल्स में। अल्लाहु अकबर, अभी तो सफर शुरू हुआ है। दोस्तों हम जिस गैलेक्सी में रहते हैं उसे मिल्की वे गैलेक्सी कहते हैं। देख रहे हैं ये मिल्की वे, ये वो गैलेक्सी है जिसमें हम रहते हैं, क्या कहते हैं इसको, मिल्की वे। ये बहुत खूबसूरत है, ये लाखों अरबों और खरबों सितारों का मजमुआ है। जैसे ये हमारी जमीन ये घूम रही है सूरज के इर्द गिर्द चांद के साथ और दूसरे सितारों के साथ, ऐसे कई सौ चांद और कई सौ सूरज पाए जाते हैं दूसरे बहुत सारे, और उन सब का निजाम है, वो सब अरबों खरबों की तादाद में वो सारे निजाम मिलकर एक गैलेक्सी बनता है, और फिर वो गैलेक्सी और कितने हजार गैलेक्सी मिलकर फिर वो क्लस्टर बनता है जिसको आगे बयान करेंगे। इसी गैलेक्सी में हमारा घर यानी पृथ्वी है। वैज्ञानिकों का कहना है कि मिल्की वे गैलेक्सी में 100 खरब तारे, और कितने तारे हैं? 100 खरब तारे। खरब समझता है? ये जैसे एक हजार एक एक मिलियन, ये किससे बनता है? 10 लाख से। कितने से बनता है? ऐसे ही 10, एक मिलियन जब 10 से बनता है तो 1 करोड़ कितने का बनता है? 10 मिलियन का। कितने का? 10 मिलियन का।
और फिर ये 10 मिलियन जो होते हैं, यानी जिसको हम क्या कहते हैं 10 करोड़, तो ये 10 करोड़ जो है वो कितना होता है 1 अरब, कितना होता है 1 अरब। फिर ये तो ऐसे इसकी उसकी उसका पूरा अदद है, 1 खरब, 1 बिलियन, 1 बिलियन कैसा है वो भी मैं आपको समझाता हूँ थोड़ी देर में, चले। और 100 खरब प्लैनेट्स हैं। तो फरमाते हैं कि कितने तारे हैं इसमें, 100 खरब तारे हैं, ये हमारी जमीन, ये इनका अंदाजा है, तकदीर है, ये जन्नी बात है, यकीनी बात नहीं। जी मैंने अभी आपको सिर्फ एक प्रोक्सिमा सेंचुरी तारे का एग्जाम्पल दिया था, तो अब आप सोचिए कि मिल्की वे गैलेक्सी में कितने बड़े बड़े तारे और कितनी कितनी दूरी पर होंगे। अगर आप मिल्की वे गैलेक्सी के एक किनारे से दूसरे किनारे की ओर जाना चाहें तो बताइए कितना वक्त लगेगा। ये जो जिस मिल्की वे में हम लोग हैं उसके एक किनारे से दूसरे किनारे का सफर कितने साल लगेंगे, तो क्या फरमा रहे, 1 लाख लाइट ईयर। कितना? 1 लाख लाइट ईयर, समझता है ना, जिसको उर्दू में नूरी साल कहते हैं। लाइट ईयर का मतलब क्या होता है, जिसमें एक सेकंड में कितना 3 लाख किलोमीटर की मसाफत से होती है। ऐसे कितने चाहिए हमको, 1 लाख साल चाहिए, तो जाकर सिर्फ इसमें से क्या कर सकता है, एक किनारे से दूसरे किनारे पहुंच सकता है। जी हाँ, 1 लाख लाइट ईयर। आप सोचिए, जो तारा प्रोक्सिमा सेंचुरी हमसे सिर्फ 4.2 लाइट ईयर दूर है, हम पूरी दुनिया की टेक्नोलॉजी लगाकर भी उस तक नहीं पहुंच सकते, तो सोचिए मिल्की वे गैलेक्सी कितनी बड़ी होगी। ये मेरे अल्लाह की कुदरत है, उसी ने ये कायनात बनाई है। चलिए अब मिल्की वे गैलेक्सी को जूम आउट करते हैं। जब हम मिल्की वे गैलेक्सी से बाहर निकलते हैं तो हम लोकल गैलेक्टिक ग्रुप में पहुंच जाते हैं, जिसमें मिल्की वे जैसी 54 गैलेक्सीज मौजूद है। लोकल गैलेक्सी अभी तक के उनके अंदाजे के मुताबिक कितनी है, 54, जिसके अंदर में लोकल गैलेक्टिक ग्रुप, यानी इनसे मिलकर जो ग्रुप बनता है एक, जिसमें हमारी जमीन है। अच्छा, ये अल्लाह का अधिक निजाम है, क्योंकि सिर्फ हमारी जमीन पर हयात और जिंदगी गुजारने के तमाम असबाब मौजूद है। इतने सारे सितारे, इतने बड़े, इतने सब कुछ है, मगर वहाँ पर कहीं पर भी जिंदगी गुजारने के अस्बाब पाए जाते नहीं। ये अगर हम लोकल गैलेक्टिक ग्रुप के एक किनारे से दूसरे किनारे तक जाना चाहें तो हमें 1 करोड़ लाइट ईयर की दूरी तय करनी पड़ेगी। यानी जिस लोकल गैलेक्टिक ग्रुप के अंदर में जिसमें दूसरी ये हमारी मिल्की वे गैलेक्सी जैसी 54 गैलेक्सी है, सिर्फ उस ग्रुप का भी अगर आदमी एक किनारे से दूसरे किनारे जाना चाहे तो 1 करोड़ लाइट ईयर चाहिए। कितने चाहिए, 1 करोड़ लाइट ईयर। इतना बड़ा है ये लोकल गैलेक्टिक ग्रुप। अगर अभी तक आपको चकराना स्टार्ट नहीं हुए हैं तो आगे की बात सुनकर आने लगेगी। दोस्तों, ये लोकल गैलेक्टिक ग्रुप जिस क्लस्टर में मौजूद है उसे वर्गो सुपर क्लस्टर कहते हैं। ये वर्गो सुपर क्लस्टर, मैंने कहा ना अभी, ये वर्गो सुपर क्लस्टर यानी इन सब से मिलकर फिर ये वर्गो सुपर क्लस्टर बनता है। तो वो कैसे क्लस्टर बनता है उसको बयान कर रहे हैं। ये सुपर क्लस्टर इतना बड़ा है कि 54 गैलेक्सीज वाले लोकल गैलेक्टिक ग्रुप्स जैसे लाखों ग्रुप्स इसमें मौजूद है। यानी ये वर्गो सुपर क्लस्टर जो है उसमें हमारी ये 54 गैलेक्सी का जो ग्रुप है, ऐसे लाखों ग्रुप उसके अंदर में पाए जाते हैं, ये मौजूद है। इसकी साइज को आप यूं समझिए कि वर्गो सुपर क्लस्टर एक तालाब है और लोकल गैलेक्टिक ग्रुप उस तालाब की सिर्फ एक बूंद। अगर वर्गो सुपर क्लस्टर के एक कोने से दूसरे कोने पर जाएं तो हमें 11 करोड़ लाइट ईयर का वक्त लग जाएगा। इसके अंदर में अगर आदमी जाना चाहे, यानी इतने फिगर आते हैं कि इंसान का दिमाग चकराना क्या कर दे, इसीलिए इसने बोला कि अगर आपको चक्कर नहीं आया तो भी आगे आने वाले चक्कर वक्त लग जाएगा। तो बताओ, तुम अल्लाह की कुदरत को पार कर सकते हो? हरगिज नहीं। सफर अभी जारी है। फर्दर जूम आउट करने पर जो चीज हमारे सामने है वो है लेनाक्या सुपर क्लस्टर। लेनाक्या सुपर क्लस्टर में वर्गो सुपर क्लस्टर, ये लेनाक्या सुपर क्लस्टर अभी इसका तारुफ इस तरह सिर्फ 1 डॉट के बराबर है। अब आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि लेनाक्या सुपर क्लस्टर कितना मैसिव है। वैज्ञानिकों के मुताबिक इस सुपर क्लस्टर में 1 लाख गैलेक्सीज मौजूद है। सुपर क्लस्टर के अंदर में कितनी गैलेक्सी है,
1 लाख गैलेक्सी होती है। इन्हीं 1 लाख गैलेक्सीज में हमारी मिल्की वे गैलेक्सी भी है, जिसके साइज के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। लेनाकिया सुपर क्लस्टर के एक सिरे से दूसरे सिरे पर पहुंचने में हमें 520 मिलियन यानी 52 करोड़ लाइट ईयर का वक्त 52 करोड़ लाइट ईयर साल चाहिए, तब जाकर हम इसके एक किनारे से दूसरे किनारे क्या हो सकते हैं। और समावर्ती वाल अर्थ ये है अल्लाह जिसने इस कायनात को ऐसा बनाया है और जिसने एक इंसान को भेजा है क्यों खाने पीने के लिए। लग जाएगा ये टाइम और स्पीड अनइमेजिनेबल है। दोस्तों अब हम अपने सफर के आखिरी पड़ाव पर पहुंचने वाले हैं और वो है ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स। ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स मैंने कहा ना अल-कौन अल-मुद्रिक, आखिर में जाने से पहले भी सबक पढ़ाया कि कायनात की दो है अल-कौन अल-मुद्रिक वल-कौन अल-गैर अल-मुद्रिक, कि कौन है मुद्रिक और कौन है गैर मुद्रिक। तो ऑब्जर्वे यानी जिसको मुशाहदा इंसान कर सकता है किसी भी तरीके से आलात को इस्तेमाल कर और जिस तरह से भी हो सकता है, अब उस वो कितना है और उसके बाद क्या है उसके बारे में तो कुछ मालूम नहीं। ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स का मतलब ये है कि वैज्ञानिकों ने अब तक यूनिवर्स की जितनी भी चीजों की खोज की है, जितनी स्टडी की है या यूनिवर्स में जितनी दूर तक हम देख पाए हैं उसे ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स कहते हैं। ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स तो इतनी बड़ी है कि लेनाकिया सुपर क्लस्टर ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स में एक रेगिस्तान में मिट्टी के एक कण के बराबर भी नहीं है। जिसके बारे में पता है कि जिसको 52 करोड़ साल लगते हैं वो पूरा जो अब तक के मालूम हुआ उसमें भी रेगिस्तान में जो मिट्टी होती है उसके एक थोड़े से हिस्से के बराबर। वैज्ञानिकों का मानना है कि ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स में 2000 खरब गैलेक्सीज मौजूद हैं। 2000 खरब कितनी? 2000 खरब। अरे अंदाजा कीजिए कि कितना बेवकूफ होगा वो इंसान जो इतनी तफसीलात के बाद भी अल्लाह को मानने के लिए, अरे इतना सब जानने के बाद भी अगर अल्लाह हमें समझ में आए तो क्या उससे ज्यादा बेवकूफ कोई इंसान हो सकता है? नहीं हो सकता। अनबिलीवेबल। और इन गैलेक्सीज में इतने तारे मौजूद हैं कि पूरी धरती के रेगिस्तानों के मिट्टी के कण भी कम पड़ जाएं। पूरे धरती पर जितना रेगिस्तान है उसको जमा किया जावे वो भी क्या हो जावे इसके सामने कम पड़ जाए। अगर हम रोशनी की रफ्तार से यानी 1 सेकंड में 3 लाख किलोमीटर की रफ्तार से भी ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स के एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंचना चाहें तो भी हमें 93 बिलियन यानी 93 खरब साल लग जाएंगे। जो अब तक के इंसान जिसको मालूम कर सका है, साइंटिस्ट और वैज्ञानिक मालूम कर सके हैं, उससे भी अगर इंसान सफर करना चाहे तो 93 बिलियन लाइट ईयर लग सकते हैं। 93 बिलियन लाइट ईयर जी चाहेंगे। अल्लाहु अकबर, या अल्लाह हम तेरी इस कुदरत के आगे सर झुकाते हैं। दोस्तों अब तक आप इस बात को समझ चुके होंगे कि इंसान इस यूनिवर्स को पार नहीं कर सकता। अब अगर मैं ये कहूँ कि अल्लाह ने ये चैलेंज 1400 साल पहले ही कर दिया था तो आपको कैसा लगेगा? अल्लाह ताला कुरान की सूरह रहमान की आयत नंबर 33 में फरमाता है कि यदि तुमसे हो सके तो इस धरती और आसमान की सीमाओं को पार करके दिखा दो, यकीनन तुम कभी नहीं कर सकते। ने कहा कि जरा निकल के बता, अभी तो 93 बिलियन लाइट ईयर तक पहुंचा है, उसके आगे और क्या हो सकता है कह सकते नहीं। ये है अल्लाह अकबर का असली मतलब, ये है मेरे रब की शान। तो ये है कायनात, जिस कायनात को बस उन खल्क के तहत हमारे मुतरिक कर रहे हैं, बयान कर रहे हैं, जिसको अब तक के इस तरीके से दुनिया देख सकती है। तो ये इसलिए आपको बताया गया ताकि हम आज का जो हमारा नौजवान है जो इतिहास की तरफ जा रहा है उस नौजवान को कुछ नहीं कहा कि एक इसका जवाब दे दो तुम कि जिस कायनात को जिन वैज्ञानिकों के ऊपर, जिन साइंसदानों के ऊपर आप तकिया लगाए हुए हो वो खुद आजीज है,
اس کی حقیقت کو جاننے سے، جبکہ اللہ ان حقائق کو اپنی کتاب اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بیان کر چکے ہیں، تو انسان کے لیے اس کے بعد بھی انسان اگر اللہ کا انکار کرتا ہے، اللہ اسے سمجھنے نہیں آتا ہے، تو سیدھی سی بات ہے اس کو جہنم کے عذاب کا مستحق یقیناً ہونا چاہیے، اس کو جہنم کے عذاب کا یقیناً مستحق ہونا چاہیے، کہ اور بچا کیا اللہ کی قدرت کو سمجھنے کے لیے. بہرحال اللہ رب العزت کا ہم جتنا بھی شکر ادا کرے کم ہے، اللہ رب العزت نے مسلمان گھرانے میں پیدا کر کر علم دین کے ساتھ وابستہ رہ کر ہمیں ہر قسم کے خرافات سے محفوظ کیا. یہ دنیا اتنی ساری جاننا ضروری نہیں ہے، مگر اس دنیا کے بنانے والے کو جاننا ضروری ہے. اتنی ساری دنیا جاننے کے بعد بھی اگر اللہ کو نہیں پہچان سکے تو سب بیکار، اور یہ نہ جان کر بھی اللہ کو پہچان لیا تو وہ کامیاب. اللہ کے یہاں پر کامیابی کا معیار یہ علم نہیں، نالج اور انفارمیشن نہیں. اللہ کے یہاں پر علم کا معیار کیا ہے؟ وہ یہ کہ انسان اپنے آپ کو اللہ کے سامنے سلنڈر کرے. کیا کرتے اپنے آپ کو؟ کہا اللہ مجھے سمجھ میں آئے نہیں آئے، تو نے کہہ دیا، ختم ہو گئی بات، تو خود اسے سلمی صافہ پورے پورے طور پر اسلام میں داخل ہو جاؤ. اسی لیے حضور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جس کتاب کا نزول ہوا، اس کتاب میں اللہ نے کیا کہا؟ الا من اتى الله بقلب سليم. کہا قیامت کے دن ایسے نہیں کہا الا من اتى الله بعلم وافر، اللہ نے ایسا نہیں کہا الا من اتى الله بفلا وبفلا، نہیں، اللہ نے کیا کہا؟ الا من اتى الله بقلب سليم. کہا صاف ستھرا دل لے کر پہنچو گے تو کامیابی ہے، ورنہ قیامت کی کامیابی یہ متصور کی جا سکتی نہیں ہے. اللہ ہم سب کو قیامت کی سب سے انسان کی مخصوص کائنات تک کامیابی تک پہنچنے کی توفیق فراہم کرے.